सो हेलो गाइज, माय नेम इज़ रचित गोयल एंड यूर वॉचिंग माय चैनल दी अनफोकस्ड। और आज मैं एक और नई वीडियो लेके आ चुका हूँ और इस वीडियो में हम करने वाले हैं हम अपने नए कीबोर्ड का रिव्यू। ये कीबोर्ड बहुत ज़्यादा फेमस है, इसके रिव्यूज़ ऑलरेडी यूट्यूब पर पड़े हैं, बट मैंने ये कीबोर्ड यूट्यूब मतलब अपनी यूट्यूब जनता को दिखाया था लाइव स्ट्रीम पे। सो उन लोगों ने मुझसे पूछा यार कि आपने यही वाला कीबोर्ड क्यों लिया, इसके ऊपर एक वीडियो बनाओ। सो मैंने कहा क्यों नहीं, वीडियो लाइक टाइटल मिल रहा है, टॉपिक मिल रहा है, तो वीडियो तो बनाएंगे यार। सो यार ये है हमारा रेड गियर का शैडो ब्लेड का कीबोर्ड, जो कि आता है मैकेनिकल कीबोर्ड और ये आता है ब्लू स्विचेस के साथ, ठीक है। सो ये अराउंड मिलता है, एवरेज जो इसका प्राइस रहता है वो है 2500 रुपये, ठीक है। ये जो लॉन्च हुआ था ये हुआ था 1.5 साल पहले लॉन्च हुआ था, तो ऑब्वियसली इसलिए लोगों ने पूछा कि ये कीबोर्ड क्यों लिया आपने। सो यार ये 2000 रुपये का अभी मिल रहा है अमेज़ॉन पे सेल की वजह से, और मैंने उसमें भी डिस्काउंट लगा के ये 1800 रुपये में ले लिया। तो 1800 रुपये में यार मेरे लिए तो फुल वर्थ इट है। और आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना ये वीडियो देखने के बाद कि लाइक 1800 रुपये में ये वाला कीबोर्ड कैसा है, ठीक है। पहले मैं डिब्बे में बताता हूँ, मतलब बॉक्स पे क्या लिखा है। डिब्बा बॉक्स, जो कीज़ पे जो प्रिंटेड होते हैं लेटर्स, वो इतनी जल्दी मतलब रफ़ नहीं होंगे, मतलब गायब नहीं होंगे जैसे नॉर्मल कीबोर्ड्स में हो जाते हैं, ठीक है। मेटेलिक बॉडी के साथ आता है ये कीबोर्ड। इसमें 22 स्पेक्ट्रम मोड्स है। रिस्ट्रेस के साथ, देखो इसमें मेन चीज़ यही है कि रिस्ट्रेस के साथ आता है ये, ठीक है। फिर इसके अंदर आते हैं मीडिया कीज़, फिर एंटी घोस्टिंग सारी कीज़ हैं, विंडोज़ लॉक एंड अनलॉक वाली की भी आती है इसके साथ, और इसमें माइक्रो कीज़ का भी सपोर्ट है, ठीक है। सो यार इसे हम कर लेते हैं अनबॉक्स। तो यार अनबॉक्सिंग मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ, ठीक है। वो तो हर एक यूट्यूबर पहले ही अनबॉक्स कर लेता है, उसे दोबारा पैक करता है, बिकॉज हमें पहले ट्राई करना होता है कि कीबोर्ड कैसा है और वर्थ इट है नहीं है रिव्यू। और यार इसकी तो लाइट जलानी पड़ेगी ना, हाँ ठीक है। सो अब आएगा हमारा कीबोर्ड। सबसे पहले हमारा कीबोर्ड आया था, कीबोर्ड को हम यहीं रख लेते हैं साइड में। एंड फिर आता है हमारा रिस्ट रेस्ट, जो कि बहुत बढ़िया चीज़ है या बहुत सही चीज़ है ये, ठीक है। और इसी की वजह से मैंने कीबोर्ड लिया है। और क्या आता है, और कुछ नहीं आता, खाली अब शिट मैं एक चीज़ पैक करना भूल गया था, वो है ये की कैप पुलर। इसे तुम अंगूठी में डाल के घूम सकते हो और किसी को, बट मारना मत, इससे मर जाएगा कोई। हाँ, सो हमारा हो गया कीबोर्ड तैयार। सो इस कीबोर्ड के बारे में मैंने ऑलरेडी स्क्रिप्ट बना रखी है, जैसे कि तुम लोगों ने बोला था कि स्क्रिप्ट बना के ही वीडियो बनाया करो, मतलब स्क्रिप्ट लिख रखी है यहाँ पे। सो ये आता है हमारा 2000 के अंदर कीबोर्ड, मैकेनिकल कीबोर्ड ब्लू स्विचेस के साथ। और ये एक फुल साइज़ कीबोर्ड है, जिसके अंदर लाइक अगर हम बात करें तो बहुत सारी चीज़ें आती हैं जो इस कीबोर्ड को बहुत अच्छा लुक देती हैं। एक तो रिस्ट रेस्ट है, ठीक है। और ये जो है कीबोर्ड, ये आता है हमारा देखो नॉब के साथ, एक वॉल्यूम नॉब है जिससे कि हम वॉल्यूम अप एंड डाउन कर सकते हैं। एंड इससे ये बटन भी है लाइक जिससे तुम म्यूज़िक स्टॉप एंड प्ले कर सकते हो। तो यार ये इसकी वजह से ना ये कीबोर्ड में लाइक जान आ जाती है, लुक है यार, लाइक ऐसे डीजे वाला लुक। जो इसका केबल है, केबल भी बहुत सही है, देखो ब्रेडेड केबल है, ठीक है। और जो इसका USB है जहाँ जिससे हम प्लग इन करते हैं इसको, सॉरी माइक पे लग गया था। सो प्लग इन करते हैं, देखो ये भी है गोल्डन है, ठीक है। गोल्डन की तो सही लग रहा है यार। ये कीबोर्ड का नाम मैक्स, जो जेब मैक्स आता है जिसके अंदर पूरा लाइक कलर होते हैं कीबोर्ड, वो उससे कंपेयर कर सकते हैं। बिकॉज एक यही कीबोर्ड मुझे मिला, इसमें रिस्ट रेस्ट आता है 2000 के अंदर। वो कीबोर्ड तो बहुत महंगा है, जेब मैक्स वाला, ठीक है। सो यार एक तो मुझे फुल साइज़ कीबोर्ड चाहिए था, ठीक है। फुल साइज़ कीबोर्ड है, एक मुझे रिस्ट रेस्ट चाहिए था, रिस्ट रेस्ट भी है। 1800 रुपये में मुझे कीबोर्ड मिल गया। ऑब्वियसली लाइक इससे अच्छी डील क्या होगी यार। इस प्राइस रेंज में मुझे पता है और भी कीबोर्ड्स आते हैं जो कि मोस्टली कॉस्मिक बाइट्स के हैं, और कॉस्मिक बाइट के कीबोर्ड भी बहुत अच्छे लगते हैं मुझे। बट लाइक इस प्राइस रेंज 2000 के अराउंड, सो ऐसा कोई भी कीबोर्ड नहीं था जो फुल साइज़ हो एंड जिसमें रिस्ट रेस्ट आता हो, ठीक है। और ये जो आता है कीबोर्ड, इसमें ना 7 कलर्स हैं। लाइक यहाँ से तुमने सिनेमैटिक्स में देखा ही होगा ऑब्वियसली। सो यहाँ पे ऐसे लाइक एक कलर, दूसरा कलर, तीसरा कलर, चौथा कलर, पांचवा, ऐसे 7 कलर हैं। 7 कलर का मैं नेम बताया था तुमको। यहाँ पे हमारा ग्रीन, ऑरेंज, रेड, ब्लू, पर्पल एंड नियॉन। इसमें हमें 20 प्लस मोड्स मिल जाते हैं, स्पेक्ट्रम मोड्स, जिसमें अलग अलग कलर्स जलते हैं, तुम सेलेक्ट कर सकते हो ऑब्वियसली। और 2 कस्टम मोड मिल जाते हैं, लाइक जिससे तुम अपने ही खुद जैसे कौन सी की ग्लो करनी है, कौन सी नहीं ग्लो करनी है, वो तुम कस्टमाइज़ कर सकते हो एंड एक कस्टम मोड बना सकते हो, 2 कस्टम मोड बना सकते हो, ठीक है। ये जो है ये पर की RGB वाला कीबोर्ड नहीं है, जो जैसे कि आता है हमारा कॉस्मिक बाइट का GK16 फायरफ्लाई, वो भी मैंने ऑर्डर कर रखा है।
वो वाला कीबोर्ड बढ़िया लगता है यार, बट उसमें रिस्ट भी नहीं है, ठीक है, उसमें वो फुल साइज़ कीबोर्ड भी नहीं है, बट वो कीबोर्ड अच्छा है। बट ये एडवांटेज लगा मुझे कि इसमें पर की RGB नहीं है, बट अच्छा कीबोर्ड है यार। और इसमें जो मेटेलिक कीबोर्ड की मेटेलिक बॉडी की बात करते हैं, वो मेटेलिक बॉडी पूरा नहीं है। ये सिर्फ जो ऊपर की शीट है ना, ये शीट सिर्फ मेटल की है, जो कि बहुत प्यारी है। लाइक इसकी वजह से ना पूरा मुझे कीबोर्ड पूरा कीबोर्ड मेटल का लगा था, बट ऐसा नहीं है, पूरा कीबोर्ड मेटल का नहीं है। जो बैक है इसका वो है पूरा प्लास्टिक का। और अपना टाइपिंग एक्सपीरियंस बताऊँ मैं तो बहुत बढ़िया कीबोर्ड है यार, कोडिंग के लिए तो बहुत बढ़िया। और लैपटॉप में मैंने लगा रखा था, कोडिंग वोडिंग करी, गेमिंग वेमिंग करी, बहुत मज़ा आ गया भाई ये कीबोर्ड में, कि मैकेनिकल है और ब्लूटूथ के साथ है। ब्लूटूथ उसकी आवाज़ बहुत सही आती है। और आवाज़ का भी मैं अभी आपको डेमो दिखा देता हूँ। एंड इसमें आपको देखो यहाँ पे केबल मैनेजमेंट के लिए भी मिल जाता है। अगर आपका आपको साइड से केबल चाहिए तो इसमें फंसा के ऐसे साइड से निकाल सकते हो। तो कुछ ऐसा करके तुम साइड से भी ऐसे निकाल सकते हो, दोनों साइड में ऐसे जगह दे रखी है जहाँ से तुम अपना केबल निकाल सकते हो कीबोर्ड का। सो बस इस कीबोर्ड के बारे में इतना ही था यार। इस प्राइस रेंज में तुम्हें यार इतना सब कुछ मिल रहा है कीबोर्ड में। बस एक कॉन लगा मुझे, वही पर की RGB वाला, बस यही था इस कीबोर्ड में। और इसमें अगर तुम वही क्वेश्चन पूछोगे मेरे से कि इसमें न्यू क्या है, एक तो केबल मैनेजमेंट के लिए जगह मिल रही है हमको, रिस्ट मिल रहा है, ये वॉल्यूम वाला नॉब मिल रहा है जिससे कि बहुत ज़्यादा कूल वाली फीलिंग आती है। और कलर्स तो आप ही देख चुके हैं। मैं इसे अभी प्लग इन कर देता हूँ यार, ऐसे अच्छा नहीं लग रहा। सो अभी तो सामने से बिल्कुल लाइट आ रही है, बट रात में बहुत सही लगता है यार सही में। लेकिन अगर आपको लेना है तो ये कीबोर्ड ले सकते हो, वरना अभी 2000 के रेंज में सबसे बढ़िया कीबोर्ड तो पर की RGB वाला वही मेरे को लगता है, CBGK16। तो वो भी आप ले सकते हो। जो भी कंसिडर करना हो मुझे बता देना कमेंट सेक्शन में, और मुझे इसके बारे में बता देना कमेंट सेक्शन में कि मेरा डिसीजन कैसा था और आप ये कीबोर्ड लेने वाले हो नहीं लेने वाले अभी इस सेल में, ठीक है। तो चलो बाय, चलता हूँ, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। एंड नेक्स्ट वीडियो में भी कुछ अलग सा यूनिक से लेकर आएंगे। ये यूनिक नहीं था, बट इसमें लोगों ने बोला वीडियो बनाने को तो मैंने बना दिया। ऐसे ही सपोर्ट करते रहो यार, बहुत अच्छी फैमिली कम्युनिटी जा रही है। और डिस्कॉर्ड सर्वर को ज्वाइन कर लो एंड इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लो मेरे को। और 3.31 सब्सक्राइबर्स हो गए हैं, सामने तुम्हें मेरा चैनल दिख रहा होगा। जिसने भी सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लो। एंड जो भी वीडियोस अभी एंड स्क्रीन पाएंगी वो जाके देखो, एक बार देखो, अच्छी लगती है तो लाइक करो। एंड मुझे बताना कमेंट सेक्शन में कि क्या इंप्रूवमेंट हो सकती है मेरी वीडियोस में। सो तब तक के लिए गुड बाय एंड स्टे सेफ, बाय बाय।